बहुत काम वाला बात बता रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। ये सैमसंग का डबल डोर का रेफ्रिजरेटर। चलिए टेम्परेचर एडजस्ट करने के बारे में बताता हूँ आप लोगों को बहुत कम समय में। लेफ्ट साइड वाले बटन को प्रेस करेंगे, जितना ज़्यादा माइनस करेंगे उतना ऊपर के डोर में आइस जमेगा। राइट साइड वाले बटन को जितना कम हम लोग करेंगे उतना नीचे के डोर में हमारा ठंडा करेगा। मतलब आप फल फ्रूट्स वगैरह सब्जी वगैरह रखोगे तो ईज़िली आपका रहेगा उसमें और ख़राब नहीं होगा, ठीक है। जितना कम करेंगे उतना बढ़िया रहेगा। यहाँ पर स्टैंडर्ड सेटिंग हम लोग कर देंगे, इसमें भी जितना सेटिंग रहता है इसमें तो 5 हो गया। लेफ्ट साइड में जो माइनस का है वो हम लोग 19 कर दिए। बीच वाला बटन को प्रेस करेंगे तो हमारा कन्वर्ट मोड में चल जाएगा, ठीक है। कन्वर्ट मोड में ऊपर नीचे दोनों में नॉर्मल कूलिंग करेगा, आइस नहीं जमेगा। फिर से वापस जाने के लिए बीच वाला बटन को 3 सेकंड के लिए प्रेस करेंगे। फिर से आपका जिस तरह